नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मिनी कुलश्रेष्ठ और आज मैं आई हूँ अपने शिकाबाद के रेलवे स्टेशन पर कुछ ज़रूरतमंदों को खाना खिलाने के लिए। हमारा मकसद सिर्फ यही है कि जो लोग रात में भूखे सोते हैं, अपने परिवार से दूर जिम्मेदारियां निभाने के लिए आए हैं, हम ये चाहते हैं कि वो किसी प्रकार से यहाँ भूखे न सोएं। हम लोगों के पास तो घर हैं कि हम खाना खा लेते हैं, लेकिन इन लोगों का क्या, जिनके पास ना तो घर है और ना ही कोई परिवार है। तो आज ये सेवा करने हमारे साथ हिमांशु यादव जी और मुकुल कुलश्रेष्ठ जी रहे। और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट, शेयर करिए और हमारे साथ जुड़िए ताकि हम ये सेवा कर रहे हैं तो हमें मोटिवेशन मिले। जय हिंद।